तो दोस्तों तैयारी है हमारी पल्सर का इंजन बनाने की। तो देखिए हमने बिठा दी पैकिंग और अब बनाते हैं पल्सर का इंजन। और ये किक का स्प्रिंग है दोस्तों, यहाँ इंजन में दिया है, तो इसको फिट कर दिया। ये देखो दोस्तों, वीडियो पर बने रहिए और देखते रहिए। पल्सर 150 का इंजन कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों हमने बिठा दी क्रेन, ये बैरिंग भी इसके नए पड़ते हैं, ये देखो। और ये पीस असेंबली बोलते हैं इसको, असेंबली नहीं डाल दी। अब इसको हम फिट करते हैं। ये बैठ गया दोस्तों, क्रेन बैठा दी। और बैरिंगों में थोड़ा तेल लगा दे दोस्तों। ये चैम्बर लगा देते हैं हम, सेकंड नंबर का चैम्बर। और ये हथौड़े की सहायता से ये बैठ चुका है। अब जल्दी जल्दी हम पेंच लगा देते हैं इसके। अब चैम्बर के बोल्ट टाइट कर दिए, दोनों सारे बोल्ट दोस्तों बराबर टाइट करें। दोस्तों लगाते हैं गियर चेंजर। ये बैठ गया। हल्की वाला बोल्ट टाइट कर देते हैं। अब बैठा दिया गियर, देखो स्प्रिंग दोस्तों, ये गियर चेंज करने में सपोर्ट करता है। दोस्तों जो स्प्रिंग हमने अंदर बिठाया था उसमें ये हिस्सा फंसाना चाहिए, ये वाला। ये देखो, ये किक शाफ्ट लगा दी हमने। ये बैठ गई दोस्तों किक करा रही है, ये बैठा दी हमने। तो दोस्तों वीडियो लंबी ज़रूर है, लेकिन पूरी देखना, तभी समझ पाओगे कि इंजन कैसे बनता है। छोटा हिस्सा सीजर गियर बिठा देते हैं दोस्तों, ये देखो। छोटा हिस्सा बाहर, बड़ा अंदर। चलो इसको दो खांचे बढ़ाने हैं। ये दो खांचे, दो ही बड़ा। दो ही बढ़ाने हैं। ज़्यादा लूज होगा तो 3 करने हैं। ये दिखा देंगे। अब इसका टाइम भी है दोस्तों, ये देखो ये वाला निशान यहाँ पर है। तो दोस्तों ये कलश कटोरे के गुटके कट चुके हैं, ये देखो कितना हिला ये देखो कितनी चाल है। तो हमने पहले से ही रिपेयर करा के रखा हुआ दूसरा कटोरा, ये देखो फिट। अब इसको फिट करते हैं। छोटी सी काट रहे हैं, ये क्रेन में बैठती है, ये देखो।
अब टाइमिंग गरारी बिठा दी हमने, ये टाइमिंग घूम जाए। चैन लीक करते डाल देते हैं दोस्तों चैन, ये फिट कर दी हमने। ये नई चैन हो गई, और ये दोस्तों काफ़ी कट चुकी थी बिना तेल की वजह से, पुरानी चैन। इसको प्राइमर गियर बोलते हैं, ये लगा दिए दोस्तों। ये निशान है टॉप का, ये पहले काटर बिठा दी हमने इसमें, अभी इस प्राइमर गियर लगाते हैं। अब ये ऑयल पंप फिट कर देते हैं, ये पिस्टन पर ऑयल फेंकता है। तीनों बोल्ट अच्छी तरह से टाइट कर दें। तो दोस्तों अब क्लच फिट करते हैं हम। ये सीजर गियर का दोस्तों टाइमिंग है, यहाँ पर देखिए निशान है, ये यहीं पर आना चाहिए, यहाँ पर भी एक निशान है। अब इसको टॉप पर लेकर ये वाला अब बिठाते हैं हम क्लच कटोरा, ताकि टाइमिंग आउट ना हो। दोस्तों ये बैठ गया क्लच कटोरा, और एक बार फिर टाइम चेक कर ले ताकि आउट ना हो गई हो। तो टाइम फिट हो चुका है, अब इसमें क्लच प्लेट फिट करते हैं दोस्तों। तो वीडियो पर बने रहिए, वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर है। दोस्तों हमने ये एक वार्सल बिठा दी, उसके बाद हम क्लच प्लेट नहीं है पूरी असेंबली फिट कर रहे हैं इसमें, क्लच असेंबली ये पूरी नहीं डालनी है इसमें। असेंबली इसलिए डालनी पड़ती है ताकि क्लच प्लेट एकदम फूक जाती है। ये दोस्तों ने टाइट कर देते हैं इसका कूलर की सहायता से। दोस्तों हमेशा ध्यान रखें, इसमें चूड़ियाँ उल्टी होती हैं। कुछ मिस्त्री भाई क्या लगे रहते हैं इसको खोलने को, और इसी कारण ये कभी कभी नट तोड़ देते हैं, खुलता नहीं है क्योंकि उल्टी चूड़ी होती है इसमें। ये तो दोस्तों ये फिट हो गया, ये बेरिंग बिठा दिया हमने। ये होजिंग, इसका बोर्ड टाइट करते हैं जल्दी से, क्रेन में फंसा दो। ये लगा दो कूलर। निकाल दो, वो पहले से बिठा दे। इसकी वार से सेल पूरी वायरिंग नहीं पड़ेगी।
आगे दिखा देगा ना शोरूम का। और क्या हाल है? संतरे नहीं पहुंचे थे? संतरे पहुंचा रहे थे? नहीं पहुंचे? नहीं पहुंचे अभी? संतरे पहुंचा रहे थे, संतरे कहाँ पहुंच रहे? हम मंगा रहे क्या है उनसे? अभी एक नहीं पहुंचा रहे। एक पहुंचेंगे तो सभी पहुंचेंगे ना। एक बार नहीं पहुंचा है। बनी साहब बोल रहा था मैंने मंगा रहे क्या है? वहाँ होते ना ऊपर भुनका। यहीं पलट लेना सारा सामान पलट इधर को ये सेल में तो टाइम लगेगा तुम्हारे, अभी भी तो हम काम में लग रहे हैं, अभी टाइम नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये हम अब क्लच टॉप पर फिट करते हैं। मैग्नेट बिठा दिया हमने ताकि टाइमिंग मिलाने में दिक्कत ना हो। ये मैग्नेट टाइट कर दिया। ये हो दोस्तों, ये बिठा दिया हमने पैकिंग और हमको डालनी है नई सिलेंडर किट। ये देखो ये हमने किट खोल ली, नई सिलेंडर किट डालनी है क्योंकि ये 2-3 बार इसका इंजन पहले भी बन चुका है, इसी कारण ये बार बार धुआं दे रही दोस्तों। गौरव को फेमस कर रहा हो तुम, थोड़ा फेमस हो रहा हो। गौरव की शक्ल दिखाई दे रहा है। बिठा दिया दोस्तों हमने पिस्टन। तीर का निशान साइलेंसर पर जाना चाहिए। और पिस्टन बिठा दिया। बड़े प्यार से बिठाए ताकि रिंग ना बैंड हो। तो दोस्तों ये देखो बैठ चुका है। तीर का निशान साइलेंसर पर। घूमने गया दोस्तों पैकिंग बिठा दी हमने ये हेड की। शादी में। दोस्तों अब बिठा देते हैं हेड और ये बैठ गया हेड। तो लगभग हमारा जो गाड़ी का इंजन लगभग तैयार हो चुका है। ये रॉकर कट चुके थे, ये देखो पूरे कट गए ये दोनों, और ये केम भी कट चुकी है। अब ये रॉकर हमने बदल दिए, नए डल लगा दिए और ये नई केम हो गई। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिए और देखते रहिए आराम से वीडियो।
इसका मज़ा लीजिए और चाय पीजिए। तो दोस्तों अब बिठा देते हैं टाइमिंग। ये है टाइमिंग इसका। ये यहाँ पर ठीक है दोस्तों। और इधर दोस्तों ये बैठा दी टाइमिंग, ये देखो। बोल्ट लगा देते हैं दोस्तों, ये मैग्नेट कवर लगा देते हैं। अब ये बॉन्ड लगाते हैं, यहाँ पैकिंग नहीं आती दोस्तों पल्सर 150 में। अब यहाँ पर थोड़ी थोड़ी बॉन्ड लगाते हैं ताकि ऑयल लीक ना हो। सामने अब लगभग इंजन तैयार हो चुका है। ये टाइमिंग एडजस्टर है, चैन को टाइट करके रखता है। अभी छुट्टी नहीं हुई, छुट्टी नहीं हुई अभी। ये हो चुकी है बाइक स्टार्ट। हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों स्वागत है आपका गोमुख ऑटो सर्विस सेंटर। तो दोस्तों आज हम मैस्ट्रो की बॉडी पूरी फिट करेंगे। ये देखिए मैस्ट्रो एज। तो वीडियो को पूरी देखना, बने रहिए वीडियो पर। तो देखना कैसे कैसे फिट होती है, कैसे फाइबर लगता है। तो दोस्तों ये मीटर कवर हो गया, ये देखो। अब इसमें हम करते हैं ये मीटर फिट। तो दोस्तों इसमें एक पेंच यहाँ पर होता है और एक यहाँ होता है और एक यहाँ पर, 3 पेंच होते हैं। इसको खोलने के बाद मीटर बाहर आ जाता है। तो दोस्तों ये मीटर हो चुका है फिट, ये देखो। और अब हम वाइजर फिट करते हैं इसी तरह। वाइजर में अब लाइट लगानी है। तो दोस्तों ये लगा दिया हमने इनर कवर, ये हो गया फिट। तो दोस्तों ये हो गया पीछे का फिट, पीछे का हिस्सा फिट हो गया। दोस्तों ये हो गया पीछे का हिस्सा फिट, देखो। नहीं बना रहे हैं।
परेशान हो रहे हैं। तो ये दोस्तों इंडिकेटर जाल ये लगा दिया, इंडिकेटर पैनल। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिए और देखते रहिए। तो ये लग गया वाइजर। नोज लगा दी। ये फर्श की प्लेट लगा दी हमने, ये देखो। चलो हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। फिर एक अपाची 160, ये भी 10 दिन में 1 लीटर इंजन ऑयल ख़त्म कर देती है, इतना धुआं दे रही है। तो दोस्तों अब इसका हाफ इंजन बनाना है। आप वीडियो पर बने रहिए और देखिए हाफ इंजन कैसे तैयार करते हैं। तो ये उतार दी हमने टंकी। खोलते हैं। तो दोस्तों देखना इस वीडियो में हाफ इंजन कैसे खोलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले साइलेंसर खोल लेते हैं। साइलेंसर में 2 बोल्ट। तो दोस्तों ये निकाल दिया हमने साइलेंसर।
दोस्तों हमने ये हेड के बोल्ट खोल दिए, 4 बोल्ट है ये, और 4 ये 8 और 2 10 बोल्ट होते हैं इसके हेड में। इनको खोलने के बाद हेड बाहर आ जाएगा। दोस्तों ये हमने टाइमिंग निकाल दिया इसका। ये ना गिरते रिपीट बस। ये तो दोस्तों अब उतार दिया हमने हेड। अब ये देखो, और ये पिस्टन और सिलेंडर किट। दोस्तों ये सिलेंडर किट उतार दी हमने, और ये देखो पिस्टन के बुरे हाल हो चुके हैं। मैं कहता भैया पैसे नहीं। दोस्तों ये पिस्टन काफ़ी घिस चुका है, तब हमने खोल दिया हाफ इंजन। वीडियो दोस्तों अच्छी लगे तो लाइक करें। दूसरी वीडियो में कैसे बनाते हैं, नए पिस्टन कैसे फिट करते हैं, ज़रूर देखें। तो दोस्तों हमने बिठा दिया पैकिंग, बैठ गया पैकिंग। और दोस्तों ये बैठा दिया हमने। अब ये चैन को हम ऊपर खींच लेते हैं। इसमें डाली चैन को। चैन उसमें डालना गौरव जरा, क्या है इसमें पेचकस में डालना, या उसमें ढिल्ली पकड़ के ना किट दबा के रखे। मैं जब चलाऊँगा ना किक मारता हूँ। दोस्तों टाइमिंग पैड बोलते हैं इसको, टाइमिंग पैड लगा दिया। अब हेड की पैकिंग लगाकर हेड फिट करते हैं। तो ये दोस्तों हमने हेड बिठा दिया अपाची 160 का।
दोस्तों ये बिठा दी हमने केम, टाइमिंग केम देखो उसको, वो मेरे साथ नहीं बिठा दी हमने टाइमिंग दोस्तों। यहाँ टी पर लेनी है। बोल्ट टाइट कर देते हैं अब हम। अब ये लगा दिया हमने हेड। कौन सी? अपाची। तो लगभग दोस्तों ये फिट हो चुका है। अभी कर देते हैं हम सभी बोल्ट टाइट। गुलाब राय तो वहीं जाना पड़ेगा गुलाब राय फील्ड में। इंजन ले जाया करेंगे उठा के, सुबह को लेकर शाम को बांध के ले आया करेंगे इधर। रुद्रप्रयाग की चहल पहल सब खत्म है। बन जाएगी ना। हाँ तो हवा भी नहीं आएगी इधर। रौनक खत्म हो गई, रौनक खत्म हो गई। पका साहब ना कैसे भी हो जाए लोगों को आज जाएगी। आज कल जो है ना सामने वाला जो रास्ता है ना पैदल वाला, बीच में एकदम वो हो गया, बंद हो गया था। मतलब लोग जो ना बहुत है ना, है जी स्टैंड ना है, बहुत कम आ रहे थे ना, क्योंकि सुर गाड़ी गई तो लोगों ने कहा कि चलो जब गाड़ी में जाएंगे है। अब जब जो है कि सीधे 50 रुपए देने पड़ रहे होंगे, अरे उन्हें कहा नीचे जाके हम तब तक तम पर जाके है ना, तब तक हम और उधर पे जो है कि इनसे पहले पहुंच जाएंगे है ना। तो अपाची का कार्बोरेटर कैसे फिट करें। अरे मैं जा रहा था ना उधर। भाई तेरा कागज भेज दिया ना तेरे को, वो निकलेगा यहाँ से 12 बजे, ठीक है? वो तेरे पास डायलॉग कौन सा लगाऊंगा मैं?
चिटकुल्ला। फॉरवर्ड तुम कर देना बाद में। आप दिखा दो। वो कर दे करो ना, इधर वाला लाल वाला, लाल वाला क्या है? बंद होगी बस, वो फिर वहीं से चालू हो जाएगी, जब फिर दोबारा उसी को दबाना लाल वाले से। किधर है वो? ऐसे ना ऐसे ऐसे निकालना है। मिला पंचर? हो गया ना, अभी इसमें लग रहा है। हो गया हो गया। मिला तेरे को पंचर? तो यार हो और भाई ठीक ठाक एकदम मस्त। खोल रहे हो बांध रहे हो? तो वो जो यहाँ था पहले और मैंने फिर इसके पे छोड़ दिया था, मैंने तो भटक दिया। छोटी छोटी बनाई थी हमने।
हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। दोस्तों ये देखो, ये क्रेन जाम हो चुकी है, तो हमने डालनी है दूसरी क्रेन। ये देखो नई क्रेन, तो वीडियो पर बने रहिए और देखिए। तो दोस्तों हमने ये बिठा दी क्रेन, ये फिट कर दी और अब बनाते हैं जल्दी जल्दी इंजन। वीडियो पर बने रहिए। और ये गियर बक्सा है पल्सर 150 का। इस इंजन को 2 आदमियों ने अंजाम दिया है, और ये सचिन कुमार और ये गौरव भाई। तो ये जल्दी जल्दी अब देखो तैयार करते हैं। और ये हमारे उस्ताद जी भी खड़े हैं इधर। दोस्तों ये सामने इसकी किडनी ख़राब हो चुकी थी, वो देखो, तो हमने किडनी बदल दी। इसको क्रेन बोलते हैं ये। तो दोस्तों हम किट बिठा देते हैं आया तो था। और ये कर दिया हमने पिस्टन फिट। ये हमारे गौरव भाई अब पिस्टन फिट करते हैं। बैठा दिया पिस्टन, जल्दी जल्दी करते हैं हेड फिट। अब वीडियो पर बने रहिए और दोस्तों देखिए क्या क्या होता है आगे। तो ये हेड की पैकिंग बिठा दी हमने और अब करते हैं हेड फिट। तो दोस्तों वीडियो लंबी ज़रूर है, पर देखना ज़रूर, और नहीं भी देखोगे तो क्या कह सकते हैं। तो ये हेड फिट हो चुका है, ये देखिए। तो दोस्तों अगर कुछ समझ में नहीं आता कमेंट्स करके पूछ भी सकते हो। अपना दुकान के लिए भी मंगा रहा हूँ। यही तो कंपनी परेशान कंपनी है। ये टाइमिंग केम साफ्ट, और अब बिठाते हैं टाइमिंग। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो पर, देखिए पल्सर 150 का टाइमिंग कैसे मिलाते हैं। मिलाने के लिए लगा देते हैं हम मैग्नेट, और ये बिठा दी हमने एक काटर जो मैग्नेट को रोक के रखती है। और सेल्फ करारी। तो बिठा दी हमने टाइमिंग दोस्तों। अब जल्दी से इसका बोल्ट टाइट कर देते हैं। तो हम हेड फिट कर देते हैं। डालते हैं स्टार्ट। दोबारा डाल रहे हो क्या?
तो घुमाओगे, तो घुमाओगे, साइड करके रखा हूँ। तो दोस्तों अब पल्सर गाड़ी तैयार हो चुकी है। अब थोड़ी ही देर में इसको स्टार्ट करते हैं। अब इसका इंजन कंप्लीट हो चुका है। इस पे क्या दिक्कत हो? तो ये फाइनली स्टार्ट हो चुकी है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आज बदलनी है स्प्लेंडर की टाइमिंग चेन। तो देखो कैसे बदलते हैं। ओहो, बाइट सा पीला लाल हो गया। खोल जल्दी जल्दी खोल। सिर्फ पानी जा हो गया सर। कौन से खेत में घुसे? कोई अंदर एयरफोन थोड़ा ना लगा हुआ है। बाहर से साफ सुथरी कर रखी, अंदर कैसे हो रही है। लगाए हैं मैंने तो कम करके लगाया, ट्राई कर लिया तो कोई दिक्कत ना है। बटन तो दोस्तों पल्सर की टाइमिंग चेन कैसे बदले। काटा करना है इससे।
बाकी बोतल का किसी का बोलता रहा तो बोल भी ना रहे तो मछलियाँ है गौरव, तो बेकार है यार, बोल भी नहीं रहे तो बोलता रहा। तो 10 की भी लेगा तो 9,000 तो लेगा यार। गौरव फेंकी 10 की गोटी दे दो। क्या